जय श्री कृष्णा। आज हम समझेंगे श्रीमद् भगवद गीता के दूसरे अध्याय का 51वां श्लोक। इस श्लोक में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, कर्मजं बुद्धि युक्ता ही फलम त्यक्त्वा मनीषिणः जन्म बंध विनिर्मुक्ताः पदम गच्छन्ति नामयम्। चलो सबसे पहले हम एक एक शब्द का मतलब समझते हैं। यहाँ पर सबसे पहला शब्द है कर्मजम और इसका मतलब होता है कर्मों से उत्पन्न होने वाले। इसके बाद है बुद्धि युक्ताः और इसका मतलब होता है समबुद्धि से युक्त। समबुद्धि युक्त का मतलब होता है हर परिस्थिति में समान स्थिति बनाए रखना, अपने मन को नियंत्रण में रखना, शांत मन से रहना। इसके बाद है ही फलम। ही मतलब क्योंकि और फलम मतलब फल को। फिर है त्यक्त्वा मनीषिणः। त्यक्त्वा मतलब त्याग कर और मनीषिणः मतलब ज्ञानी जन। ज्ञानी जन का मतलब बुद्धिमान लोग। तो यहाँ पर पहले लाइन का मतलब हो गया क्योंकि समबुद्धि से युक्त ज्ञानी जन कर्म के फलों को त्याग कर। इसके बाद अगला वाक्य है और इसका पहला शब्द है जन्म बंध विनिर्मुक्ताः और इसका मतलब होता है जन्म के बंधन से मुक्त। इसके बाद है पदम और पदम का मतलब होता है परम पद को। परम पद का मतलब होता है हाईएस्ट लेवल, सुप्रीम स्टेट, मतलब उससे ऊपर और कुछ है ही नहीं। इसके बाद अंतिम शब्द है गच्छन्ति नामयम्। इसमें है दो शब्द, गच्छन्ति और अनामयम्। गच्छन्ति का मतलब होता है प्राप्त होना और अनामयम् का मतलब होता है निर्विकार। निर्विकार मतलब जिसका कोई आकार नहीं होता, फॉर्मलेस। तो यहाँ पर दूसरे लाइन का मतलब हो गया कि जन्म के बंधन से मुक्त होकर निर्विकार परम पद को प्राप्त कर लेते हैं। मतलब कि वो जन्म के बंधन से मुक्त हो जाते हैं और परमात्मा जो कि निर्विकार है उसको प्राप्त कर लेते हैं। हमने दोनों लाइन का मतलब समझ लिया। चलो अब हम समझते हैं पूरे श्लोक का मतलब। भगवान अर्जुन से कहते हैं कि हे अर्जुन, समबुद्धि से युक्त ज्ञानी जन कर्म के फल को त्याग कर जन्म के बंधन से मुक्त हो जाते हैं और इससे वो निर्विकार परम पद को प्राप्त कर लेते हैं। यहाँ पर भगवान कह रहे हैं कि जो ज्ञानी होते हैं, जिनका मन हर परिस्थिति में एक समान होता है, वो कर्म के फल को त्याग कर जन्म के बंधन से मुक्त हो जाते हैं और इस तरह से वो परमात्मा को प्राप्त कर लेते हैं। ये था दूसरे अध्याय का 51वां श्लोक और उसका मतलब। अगले एपिसोड में हम समझेंगे 52वें श्लोक को। तो मेरे साथ बने रहिए और सीखते रहिए श्रीमद् भगवद गीता। जय श्री कृष्णा।